सो गाइज, अगर आपके पास Realme Narzo 50 Pro मोबाइल है और आप उसमें रिंगटोन को चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको मोबाइल की जो सेटिंग है उसको ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आना है और एक ऑप्शन मिल जाएगा रिंगटोन, तो आपको रिंगटोन पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आपके सामने बहुत सारी रिंगटोन्स आ चुकी हैं। इनमें से जिसको भी आप लगाना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर दीजिए यहाँ से, और ये रिंगटोन आपकी लग जाएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर आप कोई लोकल रिंगटोन लगाना चाहते हो तो जो कि आगे आपके मोबाइल में पड़ी हुई है, तो उसके लिए आपको ऑन दिस डिवाइस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर दोगे तो आपके मोबाइल में जो भी गाने पड़े होंगे सारे सारे यहाँ पर सो जाएंगे, उनको सेलेक्ट कर सकते हो और सेलेक्ट करने के बाद वो रिंगटोन में लग जाएगा। तो इस तरीके से आप रिंगटोन को चेंज कर सकते हो इस मोबाइल में।